हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल मेडिसिन नॉलेज में। आज हम बात करेंगे बेनाड्रिल कफ सिरप के बारे में। हम आपको इसकी पूरी तरह से जानकारी दे देंगे। इसके यूजेस, साइड इफ़ेक्ट, कौन सी कंपनी का आता है, किस किस चीज़ के लिए यूज़ होता है, इसके डोसेज के बारे में। बेनाड्रिल सिरप जो है वो एक कफ सिरप है। इसकी कंपनी की बात करें तो ये इसकी कंपनी का नाम है, आप देख सकते हैं इसकी कंपनी का नाम है जॉनसन एंड जॉनसन्स कंपनी का आता है। मतलब जॉनसन्स कंपनी इसको मैन्युफैक्चरिंग करती है। और ये बेनाड्रिल कफ सिरप आता है, खांसी में यूज होता है, सर्दी होती है, गले में खराश, तीनों के लिए यूज होता है ये। और इसकी डोज डोज देख सकते हैं आप इसका। सब आपको बेनाड्रिल कफ सिरप में लेबल में लिखा हुआ मिल जाएगा। इसकी डोज की बात करें तो जो चिल्ड्रन के लिए है, जो 6 साल लेस देन है वो उसके लिए आधा चम्मच देना है, यानी कि 2.5 ml। और 6 से 12 साल तक बच्चे के लिए 1 चम्मच देना है, यानी कि 5 ml। और जो 12 12 साल के आगे अडल्ट है उनके लिए 2 चम्मच, यानी कि 10 ml। देख सकते हैं आप इसको। और 4 साल के अंदर के बच्चे के लिए बिल्कुल देना नहीं। इधर लिखा है डू नॉट यूज इन चिल्ड्रन बिलो 4 ईयर ऑफ एज। और इसकी कंटेंट की बात करें तो आप देख सकते हैं इसका कंटेंट क्या है। इसमें बेनाड्रिल कप सिरप में इसमें कंटेंट देख सकते हैं आप। डायफिनिल हाइड्रामाइन हाइड्रोक्लोराइड है 14 mg में, अमोनियम क्लोराइड है 138 मिलीग्राम में, सोडियम सिट्रेट रहता है इसमें, बाद में इथेनॉल रहता है। और ये सिरप आपको नज़दीकी किसी भी मेडिकल स्टोर में अवेलेबल रहेगा, मिल जाएगा आपको। और ये पूरा 150 ml में आता है। इसकी प्राइस की बात करें तो इसकी प्राइस है 129 रुपीज़ प्राइस है। और ये आप दिन में 3 बार ले सकते हैं। इसकी साइड इफ़ेक्ट के बारे में बात करें तो ये लेने से कभी कभी आपको नींद भी आ सकती है, पेट में थोड़ा बहुत मड़मड़ वगैरह हो सकता है। और आपको कोई भी जानकारी चाहिए तो यहाँ पे कंज्यूमर केयर का नंबर भी दिया है, टोल फ्री। आप जानकारी के लिए यहाँ पे कॉल कर सकते हो। नंबर देख सकते हैं आप, 1800222811 है। ऐसे ही वीडियो के लिए हमें लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।